बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको एक बहुत मज़ेदार सा सिंपल सा कहवा बनाना सिखा रही हूँ जो कि पोल्यूटेड एरियाज़ में बहुत काम आएगा आपके। तो देखते हैं किस तरह बनता है और ये आपके खाने को भी हज़म करेगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये चीज़ें ले ली हैं। सौंफ है, एक चम्मच सौंफ है, 3 टुकड़े अदरक के हैं जिनको मैंने छीला नहीं है, और 3 इलायचियाँ हैं, और ग्रीन टी के 2 पैकेट्स हैं। तो यहाँ देखिए पानी उबल चुका है, तकरीबन 2.5 कप मैंने पानी ले लिया था। अब ये सारी चीज़ें इसमें डाल दूँगी, तीनों चीज़ें। ग्रीन टी हम एंड में डालेंगे और इसको 3 से 4 मिनट तक पकाऊंगी। यहाँ कहवा 3 मिनट पक चुका है। अब इसमें ग्रीन टी ऐड करूँगी, फिर से 2 मिनट इसको पकाएंगे। यहाँ हमारा कहवा तैयार है, इसको सर्व करते हैं। तो यहाँ एंड में हम इसमें हनी ऐड करेंगे। देखिए आपके पास जो भी हनी है आप उसमें ऐड करें और आपका कहवा तैयार है। ये आपके खाने को भी हज़म करेगा और वेट लॉस में भी हेल्प करेगा। आई होप ये आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए। विंटर में स्पेशल कहवा है जो आपके बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं जो आपको देगा। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।